आप भी कॉमेडी वीडियो बनाते हैं और आपको भी इस तरह के साउंड इफेक्ट इस तरह के चाहिए और वो भी बिना कॉपीराइट फ्री, तो आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप कहां से इस तरह के साउंड इफेक्ट को आप डाउनलोड करके और सीधे आप अपना वीडियो में लगा सकते हैं और अपना वीडियो को बहुत ही अच्छा बना सकते हैं। दोस्तों ऐसे साउंड इफेक्ट आपको हज़ारों मिल जाएंगे, लेकिन आपको वहां से अगर आप लगाएंगे तो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक मिल सकता है। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जहां से आपको बताएंगे कि आप यहां से अगर आप इस तरह के साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके अगर आप अपना वीडियो में लगाते हैं तो आपको कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में यही बताएंगे, तो चलिए वीडियो को बिना टाइम गवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना मोबाइल फोन के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। सबसे पहले आपको अपना ही मोबाइल फोन के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और प्ले स्टोर में एक एप्लीकेशन मिलेगा, तो उसको आपको अपने मोबाइल फोन में डाउनलोड कर लेना है। और यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करेंगे कॉमेडी साउंड इफेक्ट, बस इतना ही करना है। दोस्तों कॉमेडी साउंड इफेक्ट लिखकर जैसे अगर आप सर्च करेंगे तो सबसे फर्स्ट में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा नगरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, नगरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट नाम से कुछ इस प्रकार का एप्लीकेशन है। यहाँ पे सबसे फर्स्ट में आपको देखने को मिल रहा होगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करके इसे इंस्टॉल कर लेना है अपने मोबाइल फ़ोन में। आप दोस्तों यहाँ पे जैसे देखेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा यहाँ पे कॉमेडी साउंड इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अगर यहाँ से आप जो भी यहाँ पे साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके और आप अपना कॉमेडी वीडियो में लगाते हैं तो आपके कॉमेडी वीडियो पर कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं मिलेगा। दोस्तों हम श्योर आपको बता दें कि एक हमारा आरके जरा नाम से चैनल है, तो उस पर हम अपना कॉमेडी वीडियो बनाते हैं, तो उस पर हम वीडियो बनाते हैं, कॉमेडी वीडियो बनाते हैं, तो उस पर कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं मिला है और ना कभी आपको मिल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे 13 MB का यहाँ पे ये एप्लीकेशन है और इसको आपको सिंपल से तरीका से इंस्टॉल पे ऊपर क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना है। जैसे अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल करेंगे तो आपके सामने बहुत सारा यहाँ पे इसमें कॉमेडी साउंड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों हमारा मोबाइल फ़ोन में यहाँ पे देख सकते हैं इंस्टॉल होना चालू हो गया है, तो आप भी इसे इंस्टॉल फटाफट कर लीजिए और आपके मोबाइल फ़ोन में ये कुछ ही सेकंड में इंस्टॉल हो जाएगा। जैसे देख सकते हैं यहाँ पे 2 से 3 सेकंड लगा और हमारे मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल हो गया है। अब दोस्तों यहाँ पे ओपन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो चलिए हम यहाँ पे ओपन इसको कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे अगर आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे यहाँ पे कॉमेडी साउंड इफेक्ट देखने को मिल रहा होगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे प्ले के ऊपर क्लिक करके अब आपको इसको प्ले करके सुन लेना है। तो जो भी आपका वीडियो है, जो भी आपको कॉमेडी साउंड इफेक्ट चाहिए उसके हिसाब से आप यहाँ से डाउनलोड करके अब अपना वीडियो में लगा सकते हैं। आपका कोई भी कॉपीराइट इफेक्ट नहीं मिलेगा दोस्तों। तो अगर कोई भी यहाँ पे एक साउंड इफेक्ट को हम यहाँ पे सुनेंगे तो चलिए यहाँ पे प्ले के ऊपर क्लिक करेंगे, तो प्ले करके देख लेते हैं। देख सकते दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार के है, देख सकते दोस्तों यहाँ पे हंसने वाला कॉमेडी साउंड इफेक्ट है और यहाँ पे ड्रॉप लिखा है, कुछ इस प्रकार का है फीलिंग वाला, देख सकते हैं बहुत सारा कुछ यहाँ पे जो सीटी मारते हैं उस तरह के यहाँ पे साउंड इफेक्ट है। और दोस्तों यहाँ पे एक चट्टा का आवाज़ निकाले यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, कुछ इस प्रकार का है, आप सुन सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे बहुत सारा है, यहाँ पे लफ यानी कि हंसने वाला यहाँ पे साउंड इफेक्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पे ये भी बहुत बढ़िया है साउंड इफेक्ट, बहुत सारा वीडियो में देखने को। यहाँ पे शूट यानी कि देख सकते हैं दोस्तों बहुत सारा यहाँ पे साउंड इफेक्ट देखने को मिल रहा। तो दोस्तों यहाँ से कोई भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके और अपना वीडियो में लगाते हैं तो कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं मिलेगा। दोस्तों डाउनलोड करना सिंपल है, साइड में डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे ही अगर आप डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन के गैलरी में आसानी से डाउनलोड हो जाएगा। दोस्तों कोई भी इसमें डाउनलोड करना मुश्किल नहीं है, इस पर क्लिक करेंगे और आपके मोबाइल फोन में डाउनलोड हो गया। एग्जाम्पल के दोस्तों हम यहाँ पे एक डाउनलोड करके दिखा रहे हैं आपको, तो कोई भी यहाँ से साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे बगल साइड में देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो डाउनलोड के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन के गैलरी में आसानी से डाउनलोड हो जाएगा और आप वहाँ से डाउनलोड किया हुआ आप वीडियो एडिटिंग में जाकर अपने कॉमेडी वीडियो में एडिटिंग करके लगा सकते हैं, कोई भी आपके कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं मिलेगा। चलिए हम यहाँ पर डाउनलोड के ऊपर क्लिक करते हैं। ये कॉमेडी साउंड इफेक्ट जो है मेरा मोबाइल फ़ोन के गैलरी में सेव ऑटोमेटिक हो गया है दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरह से आप भी कॉमेडी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके और आप अपना वीडियो में लगा सकते हैं, आपको कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं मिलेगा। बहुत सारा अभी साउंड इफेक्ट के बारे में वीडियो बनाना है, तो जिस टॉपिक पर वीडियो आपको चाहिए उस टॉपिक को बताइएगा दोस्तों, तो हम उस टॉपिक पर वीडियो बनाने का जहाँ तक हो हम कोशिश करेंगे और आपको जल्द से जल्द भी लाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो एक नई टॉपिक के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।